हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं लेके आई 20 मिनट्स इजी रेसिपी एग बटर मसाला जो इतनी ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी होती है ना। आप इसे एक बार बनाओगे तो हर बार बनाओगे। तो इसके लिए मैंने बॉइल्ड एग 5 ले लिए, इसको कट लगा लेना है डीप और थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, रेड चिली पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा बटर पैन में डाल देना है। अंडे को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है 1 से 2 मिनट के लिए। फिर एक एक करके सारे अंडे को मैंने निकाल दिया है। 2 मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, इसको भी सौते कर लेना 40 सेकंड के लिए। फिर एक रेड चिली लिया, टोमेटो, बाकी के इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे मेंशन कर लिया है। फिर हमें ठंडा करके इसके अंदर दही, कोरिएंडर और रेड चिली पाउडर, बाकी के स्पाइसेस सारे मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे मेंशन कर लिया है, आप देख सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट्स को हमें पेस्ट बना लेना है। फिर हमें सेम पैन में बटर, होल स्पाइसेस डाल देना, अच्छे से मिक्स कर लेना, पिसा हुआ पेस्ट डाल के 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। थोड़ा-सा पानी डाल लेना है, फिर से मिक्स कर लेना है। अंडे डाल के हमें अच्छे से कुक कर लेना 5 मिनट के लिए। फिर हमें फ्रेश क्रीम डाल देना